ये देखिए, ये 20 kVA का है। ये आपको पड़ेगा 90,000 रुपया। ये एक 25 पड़ेगा आपका, जी 35 kVA का। जी ये एसर का है। जी ये 25 kVA का है। जी ठीक है ना। ये आपको 95 में देंगे। ये किर्लोस्कर का HA2 है। जी 80,000 रुपया में। ये केबी में 15 kV का है। ये 2,10,000 में। 10,000 रुपया, 2,10,000 में पड़ेगा। ये महिंद्रा का है। ये आपका 3 सिलेंडर का है, 15 kVA का है। कितने तक में पड़ जाएगी सर मेरे ये व्यूवर? 85,000 रुपये। बहुत ही बड़ा भी दिख रहा है। ये 125 kVA का है। ये आपको पड़ेगा 225 का। 40 kVA का ये है। ये पड़ जाएगा आपको 1,80,000 रुपया। ये तो है गाइस, व्हाट्सअप एवरीबॉडी, करण ब्लॉग पे आप सभी का स्वागत है। भाई आज की वीडियो धमाकेदार वीडियो होने वाली है सेकंड हैंड डीजी पे, जो कि चीप एंड बेस्ट प्राइस पे मैं आपके लिए डीजी अवेलेबल करवाने वाला हूँ। आज मैं आपको सेकंड हैंड डीजी 10 केबी, 20 केबी, 50 केबी, 62 केबी, आप जितना केबी का यहाँ लेना चाहते हो ओपन डीजी आपको मिलने वाला है। और ये स्पेशल ऑफर डीजे और लाइट वाले भाइयों के लिए स्पेशल ऑफर्स है। तो चलते हैं, शॉप के ऑनर से मिलते हैं और आज के डील के बारे में जानते हैं। चैनल पे नए हो यार तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आपको मिले। सर तो सर आज की वीडियो में आपको मेरे सब्सक्राइबर और व्यूवर्स को आपको चीप एंड बेस्ट प्राइस पे सेकंड हैंड डीजी आपको अवेलेबल करवाना है। और कितने कम से लेके कितने हाई रेंज तक में है। मेरे पास 125 से लेकर के जी 1500 kV तक का है। जी। तो सर चलिए और मेरे व्यूवर्स और सब्सक्राइबर को दिखाइए कि कहाँ कितने कितने केवी तक में आप रखे हो। ये देखिए, ये 20 kVA का है। जी ठीक है। जी। ये आपको पड़ेगा 90,000 रुपया। 90,000। जी हाँ। और सर इसको अगर न्यू में अगर कोई लेना चाहेगा तो कितना पड़ जाएगा इसका? न्यू में मोटा मोटी आपका 3.5 लाख रुपया। 3.5 लाख? जी हाँ। और 3.5 लाख का डीजी आप 90,000 में दे दोगे? सेकेंड हैंड है। जी। जी हाँ। तो आप देख सकते हैं भाई पास चीप एंड बेस्ट प्राइस पे आपको डीजी मिलने वाला है। और सर इसमें कुछ काम भी करके आप दीजिएगा क्या? ये पेंट करके देंगे, पूरा रिकवर करके देंगे, पेंट उंट पूरा करके देंगे इसमें। जी मतलब ऐसा आप उनको दीजिएगा जैसे कि एकदम कोई न्यू ब्रांड की तरह देखने में न्यू लगेगा। ब्रांड ठीक के। है, उसको सब दे के देंगे आपको हम। जी। और बाकी चेक उक सब कुछ करके देंगे सर। ओके, टेस्ट करके देंगे। ओके टेस्ट करके देंगे ताकि आप यहाँ से ले जाने के बाद आपको कोई प्रॉब्लम कोई ना हो। प्रॉब्लम नहीं होगा। तो सर इसके बारे में क्या डील है आज की? ये एक 25 पड़ेगा आपका, जी 35 kVA का। जी ठीक है। ये भी आपका जो पेंट देख रहे हैं जी वो ऐसा नहीं रहेगा। जब आप लेने आइएगा तो इसमें पेंट उंट पूरा बढ़िया से टेस्ट करके ही देंगे, जी। ऐसे नहीं देंगे। मतलब इसको पूरा फिनिशिंग करके हाँ, आप फिनिशिंग देंगे। करके देंगे जैसे न्यू तरह देखने में लगे। जी और स्टेकर सब करके देंगे, जिसकी ये आपका कमीज का है जी तो स्टेकर कमीज का ही देंगे। जी। ठीक है ना। और देखिए, ये है एसर का है। एसर का। ये देखिए एसर का, देखिए ये है। ये एसर का है। जी ये 25 kVA का है। जी। ठीक है ना। ये आपको 95 में देंगे। 95,000। एसर का भाई, जो कि बहुत ही अच्छा इसका सर्विस भी होता है। सर्विस भी अच्छा होता है इसका। ये देंगे आपको एसर का ही। आप देख सकते हैं वहाँ पे स्टिकर वहाँ मरा हुआ है, जी जी आप उसको देख सकते हैं। ठीक है। ये 3 सिलेंडर में आपका ये आएगा। जी। देखिए 3 सिलेंडर, 1 2 3। ठीक है ना। और देखिए किर्लोस्कर का, देखिए HA2। ये किर्लोस्कर का HA2 है। जी। ठीक है। ये आपको देंगे मात्र 80,000 रुपये में। 80,000। और सर ये कितने केबी तक? ये 15 kV का है। ये 15 केबी का है, हम्म। जो कि आप देख सकते हो कंडीशन में भी है। इसको ऐसा पेंट नहीं। करके ही देंगे इसको। और सर यहाँ पे जब आप लेने आओगे तब आपको फुल कंडीशन में करके देंगे, इसमें पेंट करेंगे और जो जो इन पे इसमें करना है वो सब कुछ करके ही सर आपको देंगे। ऐसा नहीं कि आप आओगे तो आपको यहाँ से उठा के ऐसे ही दे देंगे, क्योंकि देखिए ओपन है ये और सर का आर्ट में लगा हुआ है, इसीलिए थोड़ा बहुत डस्ट वस्ट गंदा वंदा लगा है। ये तो यहाँ पे पानी होनी ये वो डस्ट वस्ट जगह है ही ऐसा। जी। और इसको जब लेने आप आइएगा ना तो आपको 2 दिन पहले आपको फोन करेंगे जी कि आप कब लेने के लिए आ रहे हैं। जी। आप एडवांस दीजिएगा, आपको बता दिया जाएगा कि रेट कब मिलेगी आपको। जी। तो 2 दिन पहले इसको पेंट किया जाएगा, स्टिकर को लगा करके आपको बुलाया जाएगा। जी। मतलब पूरी एकदम चमचमा के चमचमा एकदम नीट। हाँ जी सर। सर केबी का। जी हाँ। जी। इसका आज क्या डील होने वाला है सर? ये आपका 2 10 2,10,000। 10,000 रुपया।
जो कि आप देख सकते हैं न्यू में लेने जाओगे भाई तो बहुत ज्यादा कम कम 5.5 लाख रुपया। 5.5 लाख रुपए। 5.5 लाख और सर ये बॉक्स में आएगी। ये जैसे कि ये जो है ना, जी ये बॉक्स में सेट निकाला हुआ सेट ये है। जी आप लेने जब न्यू जब जाओगे ना, अब लेने जब न्यू जब जाओगे जी तो आपको ये ऐसा नहीं कंडीशन नहीं देगा, वो बॉक्स में देगा आपको। लेकिन जी। बॉक्स में तो डीजे लो चलता नहीं है, नहीं नहीं, तो डीजे बजाइएगा तो बॉक्स कहाँ लेके जाइएगा। सही बात। तो इसीलिए हम लोग ओपन करके ही लोग यहाँ रखते हैं। जो कि आप देख सकते हैं इसमें टायर भी लगा दिया गया टायर भी है। लगाओ और अच्छे क्वालिटी का टायर लगा हुआ है। ये आपका कहीं टूटे जल्दी नहीं टूटेगा, लास्टिंग इसका रहेगा। चेचिस भी लगा दिया गया हाँ, है ताकि चीज लगा आप दिया ट्रॉली है। में भी लगा के इसको कहीं भी कहीं भी जा सकते हैं। 2 चैनल आपको लेना है और उसको ठेल करके चढ़ा देना है, पुश करके आपको चढ़ा जाएगा वो। और अगर ये पूरा बॉक्स में रहता है ना तो भाई बहुत दिक्कत होता है। उसके लिए आपको कैरन लाना होगा, कैरन से इसमें उठा के लगाना, मतलब खर्चा ही खर्चा है, खर्चा ही इसमें खर्चा आपको है। कोई खर्चा नहीं है। ये भी आपको पेंट करके ही देंगे। जितना देखे, जितना माल मेरे पास है जी सब पेंट करके ही देंगे। जी, पेंट करके उसके हाँ। बाद चेक करके चेक आपको दिया करके जाएगा। स्टिकर लगा के देंगे ताकि आप ले जाइए, को आदमी बोलेगा कि हाँ ले करके आए हैं। सही बात। ये भी आपको रीपेंट करके ही देंगे। ये आपका प्राइस पड़ेगा वही 2,10,000 पड़ेगा आपको ये। 2,10,000 में 62 केवी का डीजी आप यहाँ से ले जा सकते हो और चीप एंड बेस्ट प्राइस पे भाई आपको यहाँ पे मिल रहा है। और मेरे को नहीं लगता कि सर के जैसा आपको कोई और डील दे सकता है। आप खुद देख सकते हो फुल कंडीशन में है। और जब आप इसे लेने आओगे तब सर और भी इसमें काम करके आपको देंगे ताकि आपको 2-4-10 साल सोचना ना पड़े। तो सर इसके बारे में क्या इसका डील होने वाला है? ये कौन सा कंपनी का है, कितना चला हुआ है? ये 50 kVA का है। जी ये है 50 kVA का। जी, ये आपको पड़ जाएगा 1,95,000 रुपया। 1,95,000 में 50 केवी का डीजी अवेलेबल करवा दोगे मेरे सब्सक्राइबर एंड व्यूअर्स को। और भाई अगर आप धनबाद, बोकारो या रांची से हो तब तो फिर आपके लिए और भी अच्छा है कि आप झरिया हो और आके यहाँ से सर से विजिट करो। देखिए ये 62 kVA का ये है। जी, ये 62 kVA है। ये 62 केवी का ये है सर। 62 kVA इसका का क्या पड़ने वाला है सर? ये 2,10 पड़ेगा आपको ये। 2,10,000। जी हाँ। आप देख सकते हैं ये भी फुल कंडीशन में है। 2,10,000 में आपको डीजी मिलने वाला है। और सर ये कितना केवी का है? ये आपका 40 kVA का है। जी, ये 40 केवी ये का 40 का है। जी ये 40 kVA है। जी ये 62 का आपका ये है। जी टोटल कमिंस का ही है। जी ये मात्र चला हुआ था, ये अभी इसे मीटर नहीं इसमें लगा हुआ है। जी जी, 395 घंटा चला हुआ था ये वाला। मात्र 395, 395। जो कि इसके लिए कुछ नहीं है ना नहीं, सर? कुछ नहीं है। ये होता है क्या, बड़ा शहर में जो होता है जी जी वहाँ लाइन पावर जाती नहीं है। जी जो पावर जब जाती नहीं है तो वहाँ एमएससी से लगा हुआ है, दिल्ली एमएससी में लगा हुआ है या फिर आपका चेन्नई में लगा हुआ है। जी तो क्या होता है, वहाँ लाइन जाती नहीं, उसके वजह से लोग वहाँ खड़ा रहता है। जी, तो खड़ा रहता है तो फिर वो लोग क्या करता है, ऑप्शन होता है लोग का। हर 5 साल 4 साल में एक ऑप्शन होता है, वही ऑप्शन से हम लोग को बाहर मिलता है। और सर आप लोग के लिए अच्छे जगह से अच्छे सेकंड हैंड डीजी अवेलेबल करके आपको देते हैं ताकि आगे चल के आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि भाई सब लोग का मन में एक ही डाउट रहता है कि सेकंड हैंड लेंगे तो कुछ हो जाएगा क्या, ऐसा कुछ नहीं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। आप यहाँ पे आओ, एक दफा विजिट करके देखो। 62 kVA का है, देख रहे हैं ना? ये भी 62 के ये भी 62 kVA का है। जैसे आप देख सकते हो फुल कंडीशन में है। और सर ये माइलेज कितना निकाल लेती है? ये आपका जैसे कि लोड आपका कम रहा तो 4.5 लीटर, जी, 4.5 लीटर आपका खाएगा ये। 4.5 3 पर घंटा। पर घंटा। अगर लोड जैसे बढ़ाइएगा तो और 100 से हाफ लीटर कम से कम और जाएगा। मतलब हाफ लीटर ऊपर नीचे है ना? हाफ लीटर ऊपर नीचे है। अगर बजाइएगा ना और डीजे बजाइएगा इसमें तो मोटा मोटी 3 लीटर। 3 लीटर, जो कि आप देख सकते हो भाई 3 लीटर में इतना बड़ा मशीन आपको आपका चलने वाला है। और आपको डीजे लाइट जो भी है, आपके लिए स्पेशल ऑफर है यहाँ झरिया में सर के पास। आप आइए सर के पास और सर से मिलिए, विजिट कीजिए। मेरा एड्रेस है झरिया, जी धनबाद में जो पड़ती है झरिया, जी जी वो अना इस्लामपुर, जी अना इस्लामपुर बस्ता कुला, ये एड्रेस मेरा है। जो कि आप देख सकते हो मेन रोड के बगल में ही सर का दुकान है। आप यहाँ आइए, सर से मिलिए, सर से उधर भी है माल।
ट्रॉली में है, 40 kVA का है, वो भी 40 kVA का है। ये ताकि ताकि खींच के ले आने वाला भी उसे। प्राइस आपको पड़ेगा ये 2 लाख पड़ेगा आपको ये। ओपन डीजी नहीं लेना चाहते हो तो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आपको यहाँ फुल किट पैकिंग के साथ भी मिल जाएगा। सर इसका क्या प्राइस होने वाला है? ये इसके अंदर जो माल है जी वो 50 kVA का है। 50 की भी का ठीक है ना? जी तो वो आपका इसका जो अंदर जो माल है जी जी वो आपका 210 का माल है इसमें। 2,10,000। ठीक है। अगर आप बॉक्स में लेना चाहते हैं, जी अगर बॉक्स में कंप्लीट करवाना चाहते हैं तो 35,000 रुपया एक्स्ट्रा आपको लग जाएगा आपका। जी 35,000 रुपया एक्स्ट्रा आपको देना पड़ेगा जी। ये बॉक्स करने के लिए। लेकिन सर मेरे को जहाँ तक लगता है कि बॉक्स करके कोई फायदा है नहीं। कोई फायदा नहीं है क्योंकि आपको ढोना पड़ेगा उसको लेकर के, जी उसको चक्कर लगाना पड़ेगा क्योंकि एक गाड़ी आपको रखना होगा, उसको एंगेज करना पड़ेगा गाड़ी को। तो आपके सब इम्पॉसिबल है नहीं जी। और ऐसे रहेगा तो क्या होगा कि आप कोई भी गाड़ी में इसको अंदर में डाल के आप अपना काम कर सकते हैं। और चक्का लगाने में इसमें भी आपको खर्च खर्च बैठ बढ़ जाएगा। जाएगा। इससे अच्छा है कि ओपन डीजी ही ले लीजिए। ओपन जी ठीक है। ये जी, ये बॉक्स के साथ भी है। अगर आप ओपन नहीं लेना चाहते तो बॉक्स के साथ भी ले सकते हो। हाँ, इसका क्या पड़ जाएगा सर? ये बॉक्स का, जी ये बॉक्स से पड़ेगा 35,000 पड़ जाएगा आपको। 35,000। 35,000 रुपया। तो आप देख सकते हो भाई, अगर आपको ओपन नहीं लेना है, बॉक्स के साथ लेना है तो भी आप ले सकते हो। लेकिन इस बॉक्स का आपको 35,000 रुपया देना पड़ेगा।